बिसमीम मेरा नाम समीना इमरान है और मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ मैंने सोचा कि टर्म स्टार्ट हो रही है और पेरेंट्स बुक्स और नोटबुक्स ले रहे हैं बच्चे अपना नया बैग सेट कर रहे हैं और मैंने पीटीएम अटेंड की बहुत सारे पेरेंट्स से मैं मिली बहुत सारे गिले शिकवे पेरेंट्स ने किए अपने बच्चों से रिलेटेड तो मैंने सोचा मैं क्यों ना एक ऐसी वीडियो बनाऊं उन पेरेंट्स के लिए जो अपने बच्चों से हर वक्त नाराज़ ही रहते हैं जो हर वक्त अपने बच्चों की बुराइयां ही करते रहते हैं शिकवे ही करते रहते हैं मैंने सोचा मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूं कि चलो छोड़ो पिछली बातें जो हुआ वट्स एवर वॉज आप सब कुछ भूल जाएं, अब आप एक नया स्टार्ट लें आप भी एक नया स्टार्ट लें और आपके बच्चे भी एक नया स्टार्ट लें देखिए नया सेशन शुरू हो रहा है चंद टिप्स मैं आपको बताऊंगी कुछ बातें हैं जिनका आपने ख्याल रखना है ताकि अगले साल जब आप रिजल्ट अटेंड करने आए तो आप खुद भी खुशी खुशी आए आपके बच्चे भी खुशी खुशी आए अच्छा रिजल्ट भी आप लें और आपके दिल में ये सुकून हो कि आपके बच्चे अब आप कुछ बन जाएंगे देखें ना बच्चे वही कुछ बनते हैं जो आप उनको बनाना चाहते हैं या जितनी आपने मेहनत की होती है अगर आप गलत इनपुट डालेंगे तो गलत आउटपुट आएगी अगर आप मेहनत करेंगे और बच्चों के साथ आप अंडरस्टैंडिंग के साथ आगे चलेंगे तो आपके बच्चे जो हैं आपको अच्छा रिजल्ट भी देंगे और वो अच्छे इंसान भी बनेंगे तो मैं चाहती हूँ कि आप पिछली बातें भुला दें जो भी हुआ आपके बच्चों ने जो भी किया आप सच्चे दिल से ना उनको माफ़ करें आप भुला दें और आगे चलें आगे बढ़ें ताकि आपके बच्चे जो हैं वो तरक्की करें और आपको भी सुकून हासिल हो सबसे पहले मेरी पेरेंट्स आपसे ये रिक्वेस्ट है और इस बात को हमेशा हमेशा के लिए अपने दिल में इसको जगह दें कि रिस्पेक्ट योर जुल अपने बच्चों की इंसल्ट लोगों के सामने मत करें ना घर में ना घर से बाहर ना टीचर्स के सामने मैंने रिजल्ट पे ऐसे ऐसे पेरेंट्स को भी देखा है कि रिपोर्ट लेके निकले और बाहर निकलते साथ ही रख थप्पड़ कोई पेरेंट्स में गालियां देते हुए लेके जा रहे हैं कोई थप्पड़ मार रहे हैं कोई ख़ुशी खुशी भी जा रहे हैं लेकिन ये कितना बुरा लग रहा होता है बच्चों को उनको कितने इंसल्ट फील होती है कि चले रिज़ल्ट अगर गलत आ भी गया इसका मतलब ये थोड़ी था कि आप इतने सारे उसके फ्रेंड्स के सामने इतने पेरेंट्स के सामने थप्पड़ पे थप्पड़ मारें गाली पे गाली दें अगर कोई आपके साथ ऐसा करे तो आपको कैसा लगेगा यकीनन बुरा लगेगा ना बच्चे को बहुत तकलीफ़ होती है मैंने आपको हमेशा बताया है कि आप आज बच्चे के साथ जो कर रहे हैं जब आप बूढ़े होंगे आपका बच्चा भी आपके साथ वही करेगा ये बात हमेशा जहन में रखें इंसान सोचता है मैं इसकी टांगे तोड़ दूंगा ये करके देखें मैं इसको ये कर दूंगा मैंने खिलाया पिलाया ऐसा नहीं होता आप जितनी रिस्पेक्ट बच्चे को दे रहे हैं जब आप बूढ़े हो जाएंगे उतनी ही रिस्पेक्ट बच्चा आपको देगा और बच्चे की बुराइयां मत करें ना टीचर के सामने ना लोगों के सामने ना उसके फ्रेंड्स के सामने घर में भी अगर आपको कोई शिकायत है ना बच्चे से अलग बैठ के उससे डिस्कस करें उसको बताएं कि आपने ये गलती की है आइंदा ना हो रिस्पेक्टफुली बात करें उसके साथ और उसकी तमाम खामियां उसके सामने डिस्कस करें उसके साथ और उसको इनक्रेज करें और उसे कहें कि अब आइंदा नहीं ऐसा होना चाहिए हम तो आपको ये भी प्रोवाइड कर रहे हैं आप बताएं कहाँ कमी है अगर आपको कोई चीज़ चाहिए तो आप हम बताएं जब आप इस तरह की गुफ्तु करेंगे तो आपका बच्चा जो है उसको भी एहसास होगा कि मेरे पेरेंट्स मेरी वजह से तकलीफ में हैं और वो मेरे से इतना प्यार करते हैं इतनी रिस्पेक्ट वो कर रहे हैं तो मुझे भी इन चीज़ों का ख्याल रखना है आप आज से इस चीज़ के बरकार बंद हो जाए मेरी अपने तमाम पेरेंट्स से ये रिक्वेस्ट है कि बच्चों की रिस्पेक्ट करें आप बच्चे अगर चोरी करते हैं ना झूठ बोलते हैं अगर कोई गलत काम करते हैं अगर वो मोबाइल के ऊपर गलत चीज़ें देखते हैं ना तो इसकी वजह ये है कि 95 परसेंट इसमें आपकी गलती है आपने उसको टाइम पे चेक ही नहीं किया आपने उसको इतना कॉन्फिडेंस ही नहीं दिया कि वो आपसे डिस्कस कर सकता तो गलतियां हमेशा वालदेन की ही होती हैं बहुत कम ऐसा होता है कि बहुत अच्छे वालदेन का बेटा भी गलत निकल जाता है वो गलत रास्ते पे दोस्तों की सोहबत गलत होती है या उसके अंदर कोई ऐसी नेगेटिविटी आ जाती है किसी एक गलती की वजह से वो अपने अंदर ऐसी नेगेटिविटी जो है उसको परवान चढ़ाता रहता है और वो दिल में सोचता रहता है मैं ये करूँगा मैं वो करूँगा वो गलत रास्ते पे चला जाता है उसको भी पेरेंट्स जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं पहली चीज़ रिस्पेक्ट है और दूसरी जो चीज़ है ना वो स्टॉप पैम्परिंग बच्चा फेल भी हो रहा है गलत मार्क्स ला रहा है ओ ठीक है ठीक है कुछ नहीं बनना हमारे पास बहुत पैसा है तुम बन जाओगे हमारे पास इतना पैसा बैठे टीचर को खरीद लेंगे ओहो छोड़ो मैं महंगा तरीन टीचर घर में रख लूंगा ये ऐसा मत करें ऐसा मत करें यहीं से तो आप अपने बच्चे को तबाह कर रहे हैं पैसा सदा थोड़ी रहता है फिर आप बच्चे को जीना भी तो सिखाए ना पैसे के बल पे आप सारी दुनिया नहीं खरीद सकते अगर आपने उसको अच्छे तरीके नहीं सिखाए अगर आपने उसको रिस्पेक्ट करना नहीं सिखाया तो पैसा उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता आपको चाहिए कि आप उसकी ये पैम्परिंग बंद करें जब दिल दिलचहा उठा के सीने से लगा लिया जब अपना मूड ना हुआ गुस्सा है तो बच्चे को आपने झड़क दिया ये चीज सबसे गलत है बच्चे को प्यार उस वक्त करें जब बच्चे को प्यार की जरूरत है आपको नहीं बच्चे को प्यार की जब जरूरत है आप उस वक्त बच्चे को प्यार करें उसको रिस्पेक्ट दें उसको बताएं कि उसने जिंदगी में कैसे जीना है तीसरी चीज है डिस्कस तो बच्चों से डिस्कस किया करें जरूरी नहीं कि उनको बिठा के और बाकायदा आप तकरीर करें हल्के फुल्के अंदाज में डिस्कस करें कि भाई वो क्या चाह रहा है आगे क्या बनना चाह रहा है और उसको फोर्स मत करें तुमने डॉक्टर ही बनना है तुमने इंजीनियर ही बनना है तुमने मैथ्स ही पढ़ना है चाहे वो आर्ट्स का स्टूडेंट हो और आप उसको फोर्स करें कि तुम यही बनो ये यह मत करें आप, आप उससे हल्के फुल्के अंदाज में डिस्कस करें और अगर आपको लग रहा है कि आपका बच्चा जो है वो आर्ट्स को चूज़ कर रहा है या मैथ्स को कर रहा है और वो मैथ्स में अच्छा नहीं है तो आप इस तरह के एनवायरनमेंट में उसको ले जाए आहिस् आहिस्त कोई अच्छा सा मैथ्स टीचर रखते हैं अगर आप समझते हैं कि उसको मैथ्स पढ़ना चाहिए और उसका इंटरेस्ट डेवलप नहीं हो रहा तो आप उसको अच्छी अच्छी मैथ्स की बुक्स लेके दें छोटी एज से ही आप अच्छा सा एक टीचर रख दें उसको आप खुद उसके साथ मैथ्स करें बैठ के इंजॉय कर कर के मैथ्स करें तो आस्ता आस्ता उसका भी इंटरेस्ट जो है वो डेवलप हो जाएगा मैं चूंकि खुद टीचर थी तो मुझे ये था कि मैंने तो इतने स्कूल्स में पढ़ाया हुआ इतने मैंने कोर्सेज किए हैं तो मेरे से अच्छा तो कोई पढ़ा ही नहीं सकता इंसान में कभी कभी ये चीज़ आ जाती है जब मैं बहुत यंग थी मेरे बच्चे बहुत छोटे थे तो मैं बहुत सारी स्टोरी बुक्स और बहुत अच्छी अच्छी चीजें बच्चों के लिए लेके आती थी और उनको सुनाती भी थी फिर उनको कहती थी कि वो खुद भी पढ़ें लेकिन मैंने फील किया कि मेरी बेटी की ना पोजीशन रह जाती थी मैथ्स की वजह से और मैं हज़ार कोशिश भी करती थी तो मैं मैथ्स अच्छा नहीं पढ़ा पाती थी मैं उस तरीके से नहीं पढ़ा पाती थी कि और मेरे बच्ची की हर साल जो है पोजीशन थर्ड फोर्थ थर्ड फोर्थ इस तरह आ रही थी और वो बहुत फील करती थी और वो इतनी शाई थी कि वो खुल के कहती भी नहीं थी बस मुझे कहती थी कि मामा मुझे मैथ समझ नहीं आता मेरी आई साइड भी वीक है मैथ्स जो टीचर पढ़ाती है वो इतना ऊंचा बोलती है मैं डर जाती हूँ मुझे मैथ्स समझ नहीं आता तो मैंने अपने तमाम ख्याल को एक साइड पर रखा और मैंने ये सोचा कि मुझे वो करना है जो मेरी बेटी के लिए अच्छा जो मेरी बेटी चाहती है मैंने एक बहुत लविंग सी स्वीट सी टीचर को मैंने सेलेक्ट किया मैंने सोचा चलो छोड़ो दो जोड़े मैं कम बना लूँगी ना एक महीना मैं बाहर आउटिंग नहीं करूँगी और मैंने उसको एक बेहतरीन मैथ्स की टीचर मैं आज भी उसकी शुक्र गुजार हूँ उसने मेरी बेटी को मैथ्स पढ़ाया बेहतरीन मैथ्स की टीचर मैंने सेलेक्ट करके उसको ट्यूशन रख दी मैंने आधा एक घंटा वो ट्यूशन पढ़ती थी मैथ्स की चूँकि वो मैथ्स की टीचर उसको पढ़ा रही थी ना वो मैं तो नहीं मैं मैथ्स की टीचर नहीं थी मैं नहीं पढ़ा सकती थी ना उस मैथ्स की टीचर ने उसको ऐसे टिप्स दी कि मेरी बेटी की ना उसी साल नाइन्टी नाइन आ गए मैथ्स में और वो इतनी खुश उसका कॉन्फिडेंस एकदम ऊपर चला गया पोजीशन भी उसकी फर्स्ट आ गई मतलब वो भी खुश और मैं भी खुश तो अपने रूल्स को ब्रेक करें ये मत कहें कि आपके बाप दादा ने ये किया था मैंने ये किया तो तुम भी ये करोगे ऐसा मत सोचे ये भी मत सोचे कि भाई ट्यूशन और अकेडमीज में कुछ नहीं रखा ये मत सोचे अगर आप घर में आसानी से एक अच्छा ट्यूटर ट्यूटर अफोर्ड कर सकते हैं

मेरे जो पेरेंट्स थे ना वो हमेशा कहते थे असा तो कभी ट्यूटर को नहीं पढ़िया असि तो कोई ट्यूटर नहीं रखना एक ही गल है आपे पढ़ो बहुत सारी चीजें थी जो मुझे नहीं आती थी और मैं डर के मारे कहती भी नहीं थी कि भाई मुझे ये चीजें आपको नहीं आती और पापा आप भी नहीं पढ़ा सकते ये चीजें तो मुझे कैसे है और मैं ऐसे ही रह गई तो मैंने ये चीज़ फिर इसको छोड़ दिया आज भी मेरे बच्चे यूनिवर्सिटी लेवल में भी अगर कहते हैं कि भाई हमें इस चीज़ में गाइडेंस चाहिए तो हम उनको गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं हम उनको ये नहीं कहते और हमें कहना चाहिए भी नहीं मेरी आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आप बच्चों से डिस्कस करें कि उनको कहाँ कमी फील हो रही है और उनको क्या चाहिए और आप उनको वो प्रोवाइड करें अपने रिसोर्स के अंदर अपनी चादर के अंदर आप कोशिश करें कि उनको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करें और अगली जो इतनी इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो लव एंड फ्रीडम बच्चों से प्यार करें प्यार का मतलब ये नहीं है कि उठा के और सीने से लगाए और बस ये प्यार नहीं है प्यार है रिस्पेक्ट और आज़ादी बच्चों को आज़ादी दें खेलने की भी बच्चों को वीडियो गेम भी खेलने की आज़ादी दें बच्चों को बाहर फ्रेंड्स के साथ भी खेलने की आज़ादी दें आप ठीक है और घर में भी उनको आज़ादी दें अगर वो एक चीज़ पसंद नहीं करे तो दूसरी चीज़ उनको खाने दें कोई बात नहीं साथ साथ अगर वो जो चीज़ उनको ना पसंद है उसकी क्वालिटीज भी उनको बताएं साथ साथ मजेदार बना के उनके सामने खुद भी खाएं ताकि कभी कभी वो भी वो चीज़ खा लें बच्चों को आजादी जरूर दिया करें बच्चों को अच्छी गजा दें उनकी मनपसंद भी और आपकी मनपसंद भी साफ सुथरी धुली हुई घर की गजा उनको दें और कभी कभी उनको बाहर भी ले जाएं कोई बात नहीं फास्ट फूड भी कभी कभी खिला दें उनको अगर वो जंक फूड पसंद करते हैं तो कभी कभी वो भी खिला दें ताकि उनके दिल में हसरत ना रहे लेकिन इस चीज़ को हैबिट ना बनाए ज्यादातर उनको हेल्दी फूड आप दें इसके अलावा उनके अंदर स्टडी से रिलेटेड जो है ना इंटरेस्ट डेवलप करें पढ़ाई से मोहब्बत उनके अंदर डेवलप करें उनके साथ ऐसा एटमोसफेयर घर में बनाएं कि वो ऑटोमेटिकली जो है पढ़ाई की तरफ उनको अच्छी सी स्टडी टेबल आप लेके दें अच्छा सा बैग अच्छी सी स्टोरी बुक्स उनको लेके दें अच्छी सी बुक्स उनको लेके दें ये सारी चीज़ें जब आप उनको प्रोवाइड करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली आपके बच्चे कुछ बन जाएंगे अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे कुछ बने तो छोड़ो पिछली बातें भुला दें सारी पिछली बातें भुला दें एक नया स्टार्ट लें नया साल शुरू हो गया है बच्चों के रिजल्ट आ गए हैं अब उन्होंने नया स्कूल ज्वाइन कर लेना है नई क्लासरूम ज्वाइन कर लेनी है और टीचर को भी बताएं कि आपके बच्चा आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है मत करिए अपनी बच्चे की बुराइयाँ टीचर के सामने टीचर को शायद मिल जाएगी वो और दस बुराइयाँ कर देगी आप मत करिए ऐसे

कि छोड़ो पिछली बातें बच्चों की रिस्पेक्ट करना शुरू करें जब आप बच्चों की रिस्पेक्ट करेंगे ना तो आपके बच्चे आपकी रिस्पेक्ट करेंगे वो ज़िंदगी में कुछ बनेंगे मुझे उम्मीद है आप मेरी बातों पे इस साल ज़रूर अमल करेंगे बहुत बहुत शुक्रिया